उत्तर ओडिशा को डराइलाणी बड़ बन्या। झारखंड रे हेउथिबा प्रबल वर्षा फल एपरी आशंका वृद्धि पाइछि। फल उत्तर ओडिशा पई आसंता 24 घंटा अत्यंत गुरुत्वपूर्ण। जलसंपद विभाग सर्वोच्च जंत्री चंद्रशेखर पाढ़ी सूचना देई कहिसेंति उत्तर ओडिशा और झारखंड रे गत 2 दिन हेब प्रबल वर्षा हेउछि, जहा फल सुवर्णरेखा, बुढ़ाबलंग और जलकारे जलस्तर बढ़िछि। तेणु एही 3 नदी रे बन्या स्थिति देखा देइछि। एहा सहित बैतरणी रे भी बन्या आशंका रहिछि। सुवर्णरेखा विपद संकेत ठारू 1.16 मीटर अधिक जल प्रवाहित हेउछि। एहा क्रमागत भावे बढ़ुछि। एहा परे जदि आहुरी वर्षा हुए बन्यार स्थिति बढ़ी पारे। एहारी भितरे बन्या स्थिति समीक्षा करिसेंति राजस्व मंत्री सुरेश पुजारी। बन्या परिस्थिति संपूर्ण नियंत्रणाधीन अछि। मयूरभंज, बालेश्वर को रेड अलर्ट जारी करा जाइछि। वर्षा पानी सह झारखंड चांदिली डैम पानी मयूरभंज जिले में प्रवेश करुछि। झारखंड सरकार सह ओडिशा सरकार जोगाजोग रे अछंती। सेहीपरि तलमुंडरे प्रबल वर्षा हेबार यथेष्ट संभावना रहिछि। सुवर्णरेखा रे जलस्तर बढ़ुछि, किंतु बुढ़ाबलंग और जलकारे कमुछि। बालेश्वर जिलार बस्ता, बालियापाल पौरांचल, रेमुणा सदर, भोगराई, जलेश्वर रे बढ़ी पानी पशिछि। आगामी 7 दिन जाए प्रभावितों को रंधा खाद्य देवा पाई निर्देश दिया जाइछि। तलिया अंचलर लोकों को रिलीफ केन्द्र रे रखा जाइछि। अनेक जगार घाई सृष्टि होइछि। समस्त प्रभावितों को यथेष्ट क्षतिपूरण मिलिबो बोली आश्वासन दैछन्ति राजस्व मंत्री। किंतु चिंतार कारण आउ गोटे लघुचाप आसुछि। ब्यूरो रिपोर्ट, समाज लाइव।